दोस्तों पहले मैं सोचता था कि यार पोल्ट्री फार्म में क्या ही मेहनत होती होगी, बस उन्हें खिलाओ पिलाओ बड़ी करो और बेच दो। लेकिन मैं उसमें गया, उसमें देखा तो वहाँ की जो स्मेल होती है ना दोस्तों, बहुत गंदी स्मेल होती है, वो आपसे सहन ही नहीं होगी। और दूसरी चीज़, ये वीडियो देखो आप, इसमें लाइव उनका शोर, उनकी आवाज़ सुनो। अंदर क्या कर पाओगे इतनी आवाज़ को सहन आप लोग? भाई मेरे तो कानों से नहीं सुना गया, लेकिन क्या करता, मुझे तो वीडियो बनानी थी ना, इसलिए मेरे को तो अंदर जाना पड़ा, रुकना पड़ा। और उनसे मैंने बात भी की काफ़ी सारी चीज़ें। ये जो मुर्गी फार्म था, जो देसी मुर्गियाँ आती है ना, देसी मुर्गे मुर्गियाँ, उनका पोल्ट्री फार्म था। इनका 15 महीने के आसपास के ये मुर्गे वगैरह जो हैं, ये 15 महीने के आसपास के हैं, क्योंकि जब लाए थे ये 1 महीने के थे, और अब इनको 15 महीने के आसपास हो गया है। और इनका वज़न समथिंग 1.5 से 2 किलो के आसपास हो गया, सभी मुर्गों का, मुर्गियों का। और ये बहुत ही अच्छे होते हैं वैसे। जो देसी मुर्गे होते हैं उनमें प्रोटीन वगैरह की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। और जो वैसे होते हैं ना मुर्गे, जो जिनकी 45 दिन के आसपास में ही वो होती है, 45 दिन में उनको बड़ा किया जाता है, सारा सब कुछ उनको इतने दिन में ही किया जाता है। और यहाँ पे पहाड़ी पहाड़ है सारे, और इतनी शानदार जगह में रहते हैं दोस्तों। और यहाँ पे भी ये लोग एक ऐसा बिजनेस कर रहे हैं जिसको करने के बाद में ये महीने के 2 से 3 लाख रुपए आराम से निकाल लेते हैं दोस्तों। अब आज हम आपको वो सारा सब कुछ दिखाएंगे किस हिसाब से क्या करते हैं। और ये पहाड़ी इलाका है दोस्तों, यहाँ पे कोई वैसा जॉब करने के लिए भी कोई है नहीं कि कुछ काम किया जाए। तो ये खेती वगैरह करके, ऐसा काम करके ही दोस्तों इतने रुपए कमा रहे हैं। जो आपको मैं एक अंकल जी से मिलाता हूँ, और उनसे आप पूछना किस हिसाब से क्या काम करते हैं। जब तक हम बाहर का ना आया डगा डगा रहेंगे ये। और आप